के साथ प्रैंक करने के लिए एक प्रोफेशनल गद्दे को बनवा लेता है और उसी गद्दे में अच्छे से फिट होकर लेट जाता है और उस गद्दे में लेटने के बाद एक चादर को भी अपने ऊपर डाल लेता है और गद्दे को इस तरह सजा देता है कोई भी उसे पहचान ना पाए। और तभी इसकी गर्लफ्रेंड आ जाती है। फिर इसकी गर्लफ्रेंड ने जो किया उसे देखकर तो आप लोग भी किसी के साथ मजाक करना छोड़ देंगे। लेकिन मेरे महादेव, जो भी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करे उसके माता पिता की उम्र को लंबी कर देना और आप लोग कमेंट में हर महादेव लिख देना। और फाइनली यह लड़की गद्दे पर अच्छे तरीके से लेट जाती है और इसका बॉयफ्रेंड उसे कस के पकड़ लेता है। सब देखकर उसकी गर्लफ्रेंड बहुत हैरान हो जाती है।